અતિથિ કાર્યક્રમમાં બધાનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે કે એવો કાર્યક્રમ કે જેમાં અમે વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વને લઈને આવીએ છીએ અને તેમની સાથે કરીએ છીએ અંતરંગ વાતો. દર્શક મિત્રો, અત્યાર સુધીના અતિથિ એપિસોડમાં અમે વિવિધ સેલિબ્રિટીઝને આપને મળાવ્યા છે, જેમની સાથે વાતો કરી છે, અંદરની વાતો કરી છે, સુખની વાતો કરી છે, દુઃખની વાતો કરી છે. આજે કેવા વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વને આપને મળવા જઈ રહ્યા છે, એ વ્યક્તિનું નામ પડતા જ આખા પંથકમાં એક ડરનો માહોલ ફેલાઈ જતો હતો. એક સમય એવો હતો કે જ્યારે તેમનું નામ પડે તો ચાહે સુબેદાર હોય, ચાહે નગરજનો હોય, ચાહે પોલીસ હોય, બધા લોકો ડરથી થરથર કાંપતા હતા. પરંતુ સમય પલટો લીધો અને એ વ્યક્તિએ જ્યારે આત્મસમર્પણ કર્યું અને આજે એક નોર્મલ વ્યક્તિની જેમ તેઓ જીવી રહ્યા છે. સિદ્ધાંતને કારણે તેઓ સરકાર સામે લડ્યા હતા અને આજે એ સિદ્ધાંતથી તેઓ સામાન્ય માણસની જેમ જીવન જીવી રહ્યા છે. કદાચ ગુજરાતની જનતાને આ નામનો એટલો બધો અત્યારની પેઢીને પરિચય નહીં હોય, પરંતુ એક એવી પેઢી કદાચ 50-60 વર્ષની ઉંમરના જેટલા લોકો છે, કદાચ એ લોકો મિલ્ખાનસિંહ, મલખાનસિંહ, અલગ અલગ ખાસ કરીને મલખાનસિંહ, ડાકુ મલખાનસિંહનું નામ આવે ત્યારે એ લોકો કદાચ એક ચહેરો નજર સમક્ષ આવી જાય. મોટી મૂછો, કરડાકી ભરી આંખો અને એ તેજવાળો ભાલ પ્રદેશ. દર્શક મિત્રો, આજે આપને મળાવીએ છીએ ડાકુ મલખાનસિંહ સાથે. મલખાનસિંહ જી, આપકા સ્વાગત હૈ કાર્યક્રમ મેં. સબસે પહેલે તો આજ કી તારીખ મેં ભી જબકી આપકી પહેચાન હોતી હૈ ડાકુ મલખાનસિંહ, કેસા ફીલ કરતે આપ? આપ કિસ વિષય મેં પૂછના ચાહતે હૈ? ચંબલ કે વિષય મેં, કે રાજનીતિ કે વિષય મેં? જબ ભી આપકા પરિચય દિયા જાતા હૈ મલખાનસિંહ જી, તો જબ ભી બોલા જાતા હૈ કે આજ હમ આપકો મિલાને જા રહે હૈ, યા તો કહીં ભી ન્યૂઝ પેપર મેં આપકે બારે મેં લિખા જાતા હૈ ડાકુ મલખાન, તો જબ ડાકુ મલખાનસિંહ આતા હૈ તો કૈસા ફીલ હોતા હૈ અંદર સે? સવાલ ઇસ બાત કા હૈ કે મુજે થોડા દુખ તો હોતા હૈ કે અન્યાય કે ખિલાફ લડાઈ લડકે ઓર બહેન બેટીઓ કો બચાય કે અપને ક્ષેત્ર સે અન્યાય કે ઉપર બંદૂક ઉઠાય ઓર સમર્પણ 1782 મેં સમર્પણ ભી કર દિયા, ફિર ભી અભી ડાકુઓ કે નામ ચલતા હૈ. એસા ક્યું? એક દૂસરે કો અગર કોઈ અચ્છા કામ કરતા હૈ, જનતા કે સાથ મેં ભલાઈ કરતા હૈ, અન્યાય કી લડાઈ લડી જાતી, કિસી બહેન બેટી કો પરેશાન નહીં કિયા જાતા, બહેન બેટીઓ કો ઉસમે અન્યાય સે મુક્ત કરાય લિયા જાતા હૈ. ઓર ફિર હમારા ચંબલ ઘાટી કા અભી તક યે મતલબ બદલી ક્યો નહીં હુઈ કે હમ લોગ સબ ડાકુઓ કે નામ સે પુકારે જાતે હૈ, ચાહે વો ચંબલ પે હોય યા વો સમર્પણ કર દેં, એસા ક્યો? મલખાન જી, આપને બતાયા કે આપકા એક ઉદ્દેશ થા, એક લક્ષ્ય થા કે બહેન બેટીઓ કી ઇજ્જત જો ભી લૂટી જાતી થી ઉનકે ખિલાફ આપને આવાજ ઉઠાઈ, જો જમીનદાર ગરીબો કો પરેશાન કરતા થા ઉનકે સામને આવાજ ઉઠાઈ, એસી સરકાર કી નીતિ જો લોગો કો પરેશાન કરતી થી, ખાસ કરકે નીતિ સે જ્યાદા મેં બોલુંગા કે એસે અધિકારી જો લોગો કો આમ જનતા કો પરેશાન કરતે થે ઉનકે સામને આપને આવાજ ઉઠાઈ, તબ જાકે ઇસ અચ્છે કામ કે બાદ આપકો લેબલ મિલા, આપકો બિરુદ મિલા, એક ઉપનામ મિલા ડાકુ. વો ઠીક હૈ, ડાકુ ઉપનામ મતલબ હમારે યહાં બગાવત કે ખિલાફ, જૈસે કોઈ બદતમીજી કરતા હૈ તો બદતમીજી કે ખાતર ઉસકો ઉસે બદલે કી ભાવના સે હમ મતલબ જૈસે બાગી શબ્દ ચંબલ ઘાટી પે હમારા ડાકુ શબ્દ, ડાકુઓ કા શબ્દ જો હોતા હૈ યુ આમ પબ્લિક કો લૂટતા હૈ, ઓર ચાહે વો રાજનીત કરતા હોય, ચાહે વો અધિકારી હોય, ઉસે ભી ડાકુ કી ઉપાધિ દેના ચાહીએ. યાની એસા નહીં કે જો જંગલો મેં ઘૂમતે રહેતે હૈ, પહાડીઓ મેં છુપકે રહેતે હૈ, લેકિન સમાજ કે બીચ મેં ભી એસે ડાકુ હૈ જી. ઓકે અમલખાન જી, સબસે પહેલે હાદસા એસા કોન સા હુઆ થા તાકી આપકો બંદૂક ઉઠાને કી જરૂરત પડી? હમારે યહાં
भाई बहुत काफी दिन से लड़ाई चली, और लड़ाई मेरी पर्सनल अपने स्वार्थ के लिए नहीं थी। कौन से साल की बात है मलखान सिंह? ये 72 से पहले, बहुत टाइम की बात, 76 से भी पहले की। 1976 से पहले वाली? 76 में तो हम मतलब चंबल घाटी पे थे, 76 में तो हमने कोई समर्पण के हम पे ऑफर आए नहीं, मैंने मने कर दिया। तो हमारा एक ही लक्ष्य था सिर्फ मात्र, कि मंदिर की जमीन का हमारा लक्ष्य था। कौन सा गांव था, कहां पे मंदिर? गांव हमारे भिंड के पास था, बिलाव गांव, और बड़ा कस्बा गांव था। तो मंदिर की जमीन की हालत ये कर दी थी, वहां के लोगों ने जो जो से बड़े लोग हो जाते, जिम्मेदार जो लोग होते हैं, या राजनीति के जिम्मेदार, कुछ भी मान लो, पहले तो जिम्मेदार चलते थे, आज तो आप तो राजनीति के जिम्मेदार हैं। जैसे राजनीति में कोई आ जाता है तो हो सकता है कि जिम्मेदार जिम्मेदार से भी ज्यादा काम करते हैं। सही बात है। तो उसमें हमने विरोध किया, हमारे एक मित्र थे जगन्नाथ प्रसाद, ब्राह्मण थे, और हम दोनों विरोध करते थे कि ये मंदिर की जमीन मंदिर से लगाए दी जाए तो बहुत अच्छा रहे। तो अब जैसे कोई पावर में आदमी हो किसी के, या राजनीति के पावर में, बिना पावर के तो कुछ करता ही नहीं। और उनका पावर ज्यादा था कि वो मिनिस्टर लेवल के उनके चाचा ताऊ सब थे, तो पुलिस तो उनके कहे में रहेगी। तो हम लोगों को झूठे मुकदमे लगाना, इत्तेफाक से विरोध करते करते हमारा एक साथी मारा गया, उसी ब्राह्मण की हत्या करवा दी गई। इसके बाद फिर हमने सोचा कि ये तो बहुत गलत बात है, हम एक भगवान के नाम पे वो कर रहे हैं, मैं अपने लिए नहीं कर रहे, और गांव को सारा गांव को पता है। इसके बाद वही नंबर हमारा लगा, हम हमारे ऊपर मतलब गोलियां चलाई गई, हम बचे। पर हमने सोचा कि नीचे से लगाए के, थानेदार से लगाए के, और एसपी और डीजीपी तक, और मुख्यमंत्री भोपाल तक, हमारे जैसे राजधानी जो भोपाल का है, मतलब भोपाल में पड़ता है, जैसे आपका प्रांत जैसे ये है, हमने बहुत से निवेदन किए, लेकिन मुझे ये लगा कि किसी ने हाथ नहीं उठाया, ये नहीं कहा, न्याय नहीं किया गया, और हम अपने लिए तो लड़ नहीं रहे थे। लास्ट में सोचा कि अब इस जिंदगी से तो बेहतर वो अच्छा है, मरने से तो मतलब सामने किसी के सामने गिड़गिड़ाए के हाथ जोड़ के आवेदन देना किसी को बड़ी बेवकूफी है, आवेदन की या तो कोई गौर की जाए तो आवेदन दे किसी को, यदि आवेदन कोई सुनने वाला न हो तो हम, मेरा ख्याल तुझे है कि आवेदन देना भी नहीं चाहिए। तो वो कौन सा दिन था जब आपने बंदूक उठा ली? उसी बात की बात मैं बता रहे हैं आपको। इसके बाद फिर मैंने अपना परिवार छोड़ के बेहड़ों में जाए के अपनी बंदूक थामी, और मैंने अपना भर्ती करना शुरू कर दिया, बिना पैसे की भर्ती। मलखान सिंह जी, यहाँ पे मैं आपको रोकूंगा। दर्शक मित्र, आप जो होते प्रमाणे मलखान सिंह कया कारणोसर तेमणे हाथमां बंदूक उठावी पड़ी, अने एवा कई मजबूरी हती, अने एक सत्य माटे, एक मंदिरनी जमीन माटे ज्यारे तेमणी इच्छा थी के मंदिर बनावू, परंतु अमुक कारणोसर ते मंदिर नहोतुं बनतुं, अने मलखान सिंह बंदूक उठावी, त्यारथी डाकू मलखान सिंह नो कहर जे प्रमाणे आजूबाजूना विस्तारमां चाल्यो तेनी वात करीशुं एक नानकडा ब्रेक पछी। दर्शक મિત્રો, બ્રેક પછી આપ બધાનું સ્વાગત છે કાર્યક્રમ અતિથિમાં। આજે વાત કર્યા છે આપણે ડાકુ મલખાન સિંહ સાથે। मलखान सिंह जी, ब्रेक के पहले आपने बताया कि वो जो मंदिर की बात हुई, और आपको लगा कि आवेदन पत्र देना, सिर्फ आवेदन पत्र देना, और उस बहरे कान जो सुनते नहीं थे, उस अंधी आंखें जो देखती नहीं थी, तो आपने जाके सोच लिया कि अब मुझे बंदूक उठानी पड़ेगी, बगावत करनी पड़ेगी। आपने बोला कि मैंने भर्ती करना चालू किया और बिना पैसे के,
कैसे किए थे आपने अपनी गैंग, जो भी आपकी गिरोह थी, उस बनाना कैसे चालू किया था? इसके बाद जब हमने अपने चंबल पे गठन किया, क्योंकि इसलिए गठन करने पड़ा कि कौन आदमी अपने परिवार को छोड़ के बेड़ में जाना चाहता, आप ही बताइए जी। आप अब एक सवेरे कहीं चले जाएं और आपको घर में याद आती बच्चों को कि सवेरे से आज 8 बजे के आए और 12 बजे तक नहीं आए, तो बहुत बड़ी बेचैनी होती। और हमारा वर्ष के मतलब एक साल में 365 दिन होते हैं, उसमें हमारे परिवार ने क्या सोचा होगा उस वक्त, हमारे बच्चों ने क्या सोचा होगा, समाज ने क्या सोचा होगा। आप शादीशुदा थे उस वक्त? शादी तो खैर शादीशुदा थे, उम्र उस वक्त मेरी 25-26 साल की थी। okay. उम्र 26 साल की उम्र में एक आदमी बेड़ में चला जाए, न्याय न मिले, तो क्या एक शासन प्रशासन है? हम तो उसको नहीं मानते। हम तो ये मानते कि हो सकता हमसे बड़ा बहुत डकैत डाकू जो था वो मध्य प्रदेश का शासन जो चल रहा था उस वक्त, जो न्याय नहीं कर पाया मेरे साथ में, वो भी न्याय मेरे मतलब हित की बात नहीं थी, वो भी न्याय एक धर्म की बात थी। मंदिर की जमीन या तो मुझे चाहिए या तो मैं जमीन को लेते मांगते तो मैं मान लेते कि जमीन अपने स्वार्थ के लिए, जमीन में चाहते थे कि 2 बीघा जमीन मेरे और खाते की ओर चली जाए, अगर मंदिर की जमीन मंदिर से लग जाए। ओके, आप अपनी जमीन भी देने को तैयार थे, फिर भी मानने को तैयार? तैयार, हमने समर्पण में शर्त रखी अर्जुन सिंह जी से कि आप मतलब हमें छोड़े या शासन न छोड़े, जो हम पे जुर्म जासी लगाए गए थे, तो मैं जानते हैं कि आजकल जैसे 50 केस लगाए तो उसमें 10 केस साबित माने जाते हैं, क्योंकि कि रात के समय पे मलखान सिंह की जयकारा दे दे चाहे कोई, मलखान सिंह डाकू की जय और डकैती कोई डालता है, FIR मेरे नाम पे दर्ज होती है। जब उसमें शनाकत के लिए जो आता है पब्लिक का आदमी या गवाह देने के लिए आता है, तब वो बोलता है जज के सामने, साहब ये मलखान सिंह तो नहीं थे, ये दूसरे लोगों ने लोकल ने काम किया मलखान सिंह के नाम से, इनको क्यों बेकार हमको बुलाया, ये हमारे केस में नहीं थे। तो जज कहते हैं कि वाह, इन पे केस कैसे लगाए गए, कितने झूठे काम किए गए, इनको कितना परेशान किया गया होगा, जब ये सामने गवाह बोल रहा है कि ये सब केस में नहीं थी मेरे भी। मलखान सिंह जी, आपने बताया कि आपके नाम पे भी बहुत सारे लोगों ने गलत फायदा भी उठा लिया, जैसे कि आपने बताया कि नाम उठा लिया फायदा के लिए, उसको हमने दबोच लिया चंबल घाटी पे। ओके, हमने छोड़ा नहीं, ये नहीं कि हमने उसको छोड़ दिया हुआ, जैसे मेरा नाम ले गए, उसको हमने 24 घंटे में गिरफ्तार कर लिया। कौन थे ऐसे? वो कोई डकैत हो, लोकल ज्यादा होते, जो ईमानदार और सच्चे जो डकैत जो होते हैं वो तो नहीं करते, ये लोकल आदमी जो धंधा करते हैं। बाकी डकैत जो भी थे उनमें और मलखान सिंह में एक बेसिक डिफरेंस था, आज की तारीख में भी आपके प्रदेश के लोग बोलते हैं, सलाम करते हैं कि डाकू मलखान सिंह, अगर कसम खानी, मैं तो यहां तक बोलूंगा कि आपके नाम की कसम भी खाई जाती है। कुछ एथिक्स थे आपके, कुछ सिद्धांत थे, तो आप जब भी डकैती करते थे तो क्या सिद्धांत रखते थे? नहीं, हम मैं आपको बताना चाहते हैं कि जब हमने 1786 को समर्पण किया जी, और मैंने मंच पे जब हमारा हथियार जो जमा कर दिया गया अर्जुन सिंह के समक्ष जी, मीडिया लगा था दुनिया का पूरा, हो सकता है BBC लंदन 3 दिन बोला, और जेल सिंह उस वक्त राष्ट्रपति थे, उनने हमें बधाई पत्र भिजवाया, तो राजीव गांधी ने उसमें भूमिका अपनाई थी कि जब मलखान सिंह जब जमीन मंदिर की मंदिर से चाहते हैं, अर्जुन सिंह से कहा, तो आप समर्पण कराने में क्यों देर कर रहे हैं, या तो वो व्यक्ति जमीन अपने लिए चाहे। क्या उस वक्त भी राजनीति चली थी आपको समर्पण नहीं करने देने में भी? नहीं नहीं, उस वक्त छबराम सिंह उत्तर प्रदेश के अंदर BPC के टाइम पे मारे गए थे, समर्पण कराने के बाद ही ये नौटंकी हुई थी। तो अर्जुन सिंह को मैं मानते हैं कि अपने, हम भाजपा और कांग्रेस की बात नहीं कर रहे हैं जी, हम ये चाहते हैं कि दल कोई किसी का हो। अर्जुन सिंह उस वक्त इतने ईमानदार मुख्यमंत्री थे कांग्रेस के, शायद अभी तक भाजपा से लगाएगा कांग्रेस का और दूसरा कोई मुख्यमंत्री नहीं हो पाया जो अर्जुन सिंह ने जिसका वायदा पूरा किया है, और जनता के भी साथ में जो विकास किया गरीबों के साथ में, वो किसी ने मुख्यमंत्री नहीं। मेरा बेसिक सवाल आपने बहुत अच्छी तरह से टाल दिया मलखान सिंह जी, आप जो भी जाते थे, आपका नाम इतना हो गया, आपका नाम का टेरर भी था, चाहे कई अमुक लोगों में ही होगा, जैसे कि जो गलत काम करते थे उनमें टेरर होगा आपके नाम का, वो डरते होंगे, लेकिन आपके कोई सिद्धांत थे? नहीं, देखो एक मिनट, डरने वाली बात नहीं थी,
जब हमने मंच पे हथियार रख दिया। मैं मंच से पहले की बात कर रहा हूं। नहीं, मंच की पहले की बात तो अलग है, मंच पे हथियार रख दिया तो मैंने एक ऐलान किया था आम पब्लिक के सामने, अपने गांव का, अपने क्षेत्र का, या यूपी का, चाहे राजस्थान का, और मैंने ये ऐलान किया था अर्जुन सिंह के टाइम पे कि मैंने समर्पण कर दिया जी, और जमीन मेरी मंदिर से लग चुकी जी, और यदि मेरी ईपीएमपी राजस्थान से पूरी इंक्वायरी कर ली जाए कि मैंने अपने बागी जीवन में किसी बहन बेटी की अंगूठी भी उतारी हुई और किसी को छेड़ाखानी भी की हुई, किसी के घर में हमने डकैती डाली हुई, तो मुझे कभी छोड़ा ना जाए, ये मैंने ऐलान किया था। और आज भी उसी बात का मैं ऐलान करते, मैंने बंदूक जमा कर दी और ये कहा कि मेरी शराकत कोई भी कर सकता है। महिला कि मलखान सिंह ने चंबल घाटी पे रात के ठीक 12 बजे ऐसी ऐसी झाड़ियों से, जो ऐसी रास्ता है यूपी के अंदर जो कोई निकाल नहीं सकता दिन में, वो मैंने रात के 12 बजे जेवर पहनाए के औरतों को, महिलाओं को निकाला और कहा कि अगर कोई अगाऊ तुमको टोकेगा तो बता देना कि मलखान सिंह पीछे बैठे, तो कोई हद नहीं डाल पाया उस समय पे। आज शासन की ये हालत है कि बलात्कारों की झड़ी लगी है, दिन में भी नहीं बचा पाता, रात की तो बहुत बड़ी बात है, ये अपने घरों को भी नहीं बचा पाते हैं, वकील मारे जाते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर आज वकील मारे गए, न्यायपालिका पे हमला हो रहा है, पार्लियामेंट पे हमला हो रहा है। अब ये तो बेशरमाई है, ये बेशरमाई में मलखान सिंह तो नहीं रह सकते क्योंकि ये हमारा खून तो खोलता है अन्याय के खिलाफ। मलखान सिंह का खून खोलता है, दर्शक मित्र आपने जोयुं ते प्रमाणे एक अंदर थी आक्रोश आवे छे के चलो मारी ऊपर डाकू नु बिरुद मारी, परंतु ए डाकू ए पण एक मां बेटियों नी इज्जत बतावी बचावी छे, अने कदाच इतले सुधी के रस्ते जता मां बेटी जो नाम आपी दे के मलखान सिंह पाछड़ बैठा छे, तो कोई नी हिम्मत नहोती के ते मां बेटी ऊपर नजर ऊंची करे, परंतु तेमने दुख छे के कदाच आजना शासन मां આવું પ્રોપર શાસન નથી। ઘણી બધી વાતો કરવાની છે પરંતુ સમય થયો છે વિરામનો। બ્રેક પછી આ બધાનું સ્વાગત છે કાર્યક્રમ અતિથિમાં, અને અતિથિમાં આજે આપણી સાથે કાર્યક્રમમાં હાજર છે ડાકુ મલખાન સિંહ। મલખાન સિંહજી, બ્રેક પહેલા આપને બતાયા કે ખૂન ઉબલ જાતા હૈ આજ કા જો શાસન, ખૂન અપને મતલબ કે લિયે નહીં, દેશ મેં જો અન્યાય હોતે હૈ તો ખૂન ઉબલતા। ન્યાયપાલિકા એક હમારે દેશ કી પૂંજી હૈ, ધરોહર, इसको हम नहीं रखा पाएंगे तो बहुत बड़ी बात है। अच्छा, एक वकील लोग मारे जाते हैं, आप जैसे मीडिया है, पत्रकार बंधु हमारी एक जनता की आवाज है, भले कोई भी मार ले, आपकी आवाज जो है वो गरीबों की रक्षा करती है, और राजनीति वालों की आवाज ढुलमुल रहती है, वो गरीबों की मदद नहीं कर पाते। आपकी आवाज अगर नहीं होगी, आपकी आवाज नहीं जाएगी, तो किसी पब्लिक को या नेता किसी को पता नहीं लगेगा। क्या आप मानते हैं कि अभी जो फिलहाल हमारी सिस्टम है, जैसे कि चुनाव होता है, लोग, क्योंकि आप तो ऐसे ऐसे क्षेत्र से आए थे, शायद अगर मैं सीधा सवाल आपको पूछूं, आपके जमाने में आप जिस वक्त वहां पे थे उस वक्त क्या पॉलिटिशियन आपको जीतने के लिए आपकी सहायता लेते थे? नहीं नहीं, हमने इसमें भाग नहीं लिया। मांगने आते थे? हमने इसलिए भाग नहीं लिया कि उस समय हमारा ऐसा बुरा दिन था जब हमने निवेदन किया, आवेदन दिया हर पार्टी को, जब किसी ने हाथ ऐसे नहीं किया कि हाँ ये सही बात है, तो हमने मना कर दिया था कि चुनाव से हमें किसी से मतलब नहीं। नहीं, लेकिन जब पहले कोई चुनाव के लिए आपके पास मिलने आता था कि आप बागी जीवन में के पहले, बागी जीवन की बात करो, बागी जीवन में बहुत से आते, मैंने इस बात में भाग नहीं लिया किसी के मामले में। राजनीति को हमने मतलब कोई खराब नहीं किया, किसी पार्टी को हमने बढ़ावा नहीं दिया, नहीं इस पार्टी को न उस पार्टी को, ये हमारा वो नहीं था। प्रांत बाई प्रांत, जैसे आपका गुजरात है, तो गुजरात भी विकास के ऊपर होता सब, मध्य प्रदेश का विकास अपने तरीके से है, गुजरात का विकास अपने तरीके से है, जैसे आपके मुख्यमंत्री है नरेंद्र मोदी, तो उनका विकास आज भाजपा का जीतने का एक श्रेय यह है कि भाजपा के सवाल नहीं है, भाजपा तो मध्य प्रदेश में भी है, कल 2008 में पता लगेगा कैसा विकास है, और नरेंद्र मोदी को
पता नहीं लगेगा, क्योंकि उनका हम देखते हैं, जब हम देखते हैं तो हमको विकास जैसा ही लगता है, सिटी से लगाए के, रोडों से लगाए के, सारी चीजों की व्यवस्था है, तो कोई मुख्यमंत्री को कैसे हटा सकता है? मलखान सिंह जी, मुझे लगता है पार्टी कितना भी ताकत लगा ले, मलखान सिंह जी मुझे लगता है कि मैं मिलना आया था डाकू मलखान सिंह से, लेकिन मिल रहा हूं कोई अच्छे राजनेता से जो बहुत ही राजकीय गतिविधियों के साथ जुड़े हैं, उनकी नजर है पूरे देश की राजनीति पर। क्या चाहते हैं आप राजनीति में आना? नहीं, राजनीति में क्या आने से कुछ नहीं होता, वैसे राजनीति में हम आवाज नहीं उठा सकते, हम बंधुआ मजदूर हो जाएंगे, बंधन में आ जाएंगे। क्रांतकारी अकेला ही होता है, उसके विरोधी हजारों होते हैं। क्रांतकारी का अर्थ ये नहीं होता है कि हम डकैती डाले अपने मतलब के लिए, अपने बच्चों को पेट को भोजन ले जाए, नहीं। इस तरह के ये है कि हम तो ये मानते हैं कि जैसे आपके मुख्यमंत्री जी हैं, 3 बार जीते, सारे लोगों ने ताकत लगाई, भले हमें कांग्रेस में हुआ है भाजपा में, इसका मतलब नहीं। हमारा ये एक रहा कि हमारे सिद्धांत काय के हैं, यदि मेरी पार्टी में कांग्रेस में हूँ, यदि कांग्रेस के अन्याय करते, मेरे मतलब किसी के साथ में छेड़खानी करते, उल्टे काम करते, तो मैं पार्टी में नहीं रहना चाहती, चाहे वो कांग्रेस हो या भाजपा हो। समर्पण के बाद कभी आपको किसी पार्टी से ऑफर आया था? नहीं आया, तो पार्टी से गले आते रहते हैं, उनको कछु कछु ये लगता है कि मलखान सिंह के आने से ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि हम मतलब अन्याय के मतलब कट्टर विरोधी हैं, या कुछ भी मान लो आप, मेरी जान जा सकती, मैं अन्याय नहीं देख सकती, मैं बलात्कार नहीं देख सकती सामने। आपको आपको कभी कभी कुछ भी हो जाए। मलखान सिंह जी सिद्धांत एक होता है, आपने बोला कि क्रांतिकारी अकेला ही होता है, ना वो किसी के कहने पे काम करता है, वो खुद अपनी राह खुद बनाता है। मलखान सिंह जी, मेरा एक सीधा सवाल आपको कि कभी भी अंदर से कभी दुख होता है डाकू बनने का? हाँ होता। कि इतने साल मैंने खराब किए, होता है। परिवार से बिछड़ने का गम, बिल्कुल, परिवार को ध्वस्त कर दिया गया, जमीनों को बर्बाद कर दिया गया, मध्य प्रदेश की पुलिस ने रिश्तेदारों को बेघर कर दिया, वो अभी तक धीरे धीरे इकट्ठा कर करके हमने बसाया है, नहीं तो ये नहीं मान ले ठीक है एक डाकू हम बने, तो हमारा कोई ये थोड़ा होगा हमारे रिश्तेदार ने कोई डकैती डाली या किसी की हत्या की, लड़ाई हमारी डायरेक्ट हुई, तो शासन का एक ये हो जाता है कि वो एक आदमी कोई करे तो उसको सारे लोगों को कर देते हैं, और किसी सांसद या पार्लियामेंट में बैठा हो और वो अन्याय करता रहा तो उसके रिश्तेदार को कोई नहीं मिलता। एक मंत्री अगर कितना भी अन्याय कर दे तो उसको स्पीकर से मंजूरी लेने पड़ती है, उसे पूछा जाए तब उसको गिरफ्तार किया जाता है, है? और मलखान सिंह को जरा सी बातों में गिरफ्तार कर लेते हैं, इसका मतलब क्या? और जैसे सरपंच, आप बताइए, एक एक विधायक बना, वो सरकार उसकी वायदा पे गिर गई, 6 महीना सरकार चली, तो उसको 35,000 तनख्वाह विधायक को, मंत्री की ज्यादा है, 15,000 उसका पेंशन। अब बताइए ये कौन से बॉर्डर पे काम करते हैं, ये कौन से बॉर्डर पे, उन्हें पूछो जो 1, 2, 3, 4 भिंड मुरैना के आज सैनिक कश्मीर के बॉर्डर पे मर के आते हैं, उन्हें पूछिए आप, उनके माँ बाप को पूछिए, उन लोगों की तारीफ करना चाहिए। राजनीति तो चलती रहती है, राजनीति में तो जो अच्छा काम करे उसकी तारीफ करनी चाहिए, और अच्छा काम नहीं करे उसकी तारीफ क्या करनी चाहिए। मलखान सिंह जी की बात करूँ, थोड़ी बचपन की बात करूँ, मलखान सिंह जी बचपन में कैसे थे, पहले से ही ऐसे मिजाज के? बचपन बढ़िया थे, कुश्ती लड़ते थे खूब जम के, ओके, हाँ, कसरत करते थे जम के, और रेस घोड़ा जैसी रेस सी पकड़ नहीं पाता था कोई। कौन आपका खास दोस्त था? बागी जीवन में कोई पकड़ पाया, सही बता दें आपको, अब तो ये क्या 65 साल की उम्र है जी, आज भी मुझे सोचते हैं कि अगर मलखान सिंह को बॉर्डर पे भेज दिया जाए तो फिर मारे भेज सक जाए, पीछे नहीं भाग सकते। ओके, ग्रेट ग्रेट, रेस के लिए चाहे मर जाए, मरना मंजूर, पीछे को मोड़ के नहीं देखेंगे, वो आदत नहीं है। हमें दुख होता, अपना दुख नहीं है, मैं गरीब हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे मेरा परिवार नष्ट हो जाए, देश की हालत देखने से मुझे बुरा लगता है। हमारे देश की बहन बेटी सुरक्षित रहे, जैसे आपके गुजरात में जो हमने देखा है वो सबसे बढ़िया देखा है, यहाँ की फिर भी आपकी महिला यहाँ 11 बजे 10 बजे भी चलती, ऐसा हर जगह पर नहीं है। ये मुख्यमंत्री का टेलर जो है वो कुछ अच्छा है, कुछ समय से अच्छा आया। एक मुख्यमंत्री से हम ये भी निवेदन करना चाहते हैं, राजनीति के बाद राजनीति गई, पूरे हिंदुस्तान के नेता सारी चीजों पे बात करते हैं, कोई कश्मीर की बात करते झूठी,
કે મુસર્રફ કી બાત કરતે હૈ ઝૂઠી, આપ ગૌ કી બાત ક્યો નહીં કરતે? હમારે દેશ કે અંદર જો ગાય કટ રહી હૈ બુરી તરહ સે, ગાય કી હત્યા હો રહી, ક્યા ક્યા ગાય અપને દેશ કી માતા નહીં? क्या आप क्या क्या मैसेज देना चाहते हैं हमारे गुजरात न्यूज के मीडिया के थ्रू? चाहते हैं कि आप क्या मैसेज गवर्नमेंट को देना चाहते हैं? हम गवर्नमेंट को ये मैसेज देना चाहते और उनसे एक निवेदन भी करना चाहते हैं मुख्यमंत्री जी से कि आप इतने शक्तिशाली हैं, आपने अपने दम पे भाजपा को जिताया और आप तीसरी बार मुख्यमंत्री बने और सारे लोग पीछे लगे रहे, बड़ी विरोध करते रहे, वो कायम मतलब फेल हो गए उनके सामने। तो मैं ये चाहते हैं तो मुख्यमंत्री जी से कि आप एक गाय को नहीं बचा सकते, आप शिवराज सिंह भले नहीं कुछ करें, मध्य प्रदेश की सरकार नहीं करे, यूपी की नहीं करे, राजस्थान नहीं करे, मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी कर सकते हैं इस बात को। मुझे भरोसा है कि वो चाहे तो गाय नहीं कटने देंगे, अगर वो चाहे तो गाय नहीं कटेगी, अगर वो प्रतिज्ञा कर ले तो गाय नहीं कटेगी। और गाय जिस दिन गुजरात की नहीं कटेगी तो हो सकता है गुजरात की जनता नरेंद्र मोदी को वैसे तो हेलीकॉप्टर से जाते दिल्ली से कंधों पे बैठा के ले जाएगी और पार्लियामेंट में छोड़ देगी। मिल्खा सिंह जी, आपका मैसेज जरूर मुझे लगता है कि यहाँ पे कोशिश तो हो रही है जिस हिसाब से हिंदुस्तान के बाकी नहीं हो रही। मैं बार-बार आते हैं और मैं मेरा बयान रहता मीडिया से, दो चार बार बयान हो चुका और बयान होने के बाद मतलब पता लगता है एक घंटे के बाद कच्छ में आज दो बोगी पकड़ी गई, गाय कट रही। तो मैं जो कहीं स्ट्रिक्ट होना जरूरी है सरकार, ये हिंदुस्तान की गाय एक एक माता है, कोई कौम का आदमी हुए मैं ये नहीं कहते, चाहे मुस्लिम भाई हो चाहे कोई, गाय को न काटना चाहिए। अब मलखान सिंह जी, मेरे पास बहुत, क्योंकि मुझे मालूम है कि आपके साथ अगर बात करें तो बहुत सारी बातें हो सकती है, वक्त बहुत कम है। अभी मेरे सीधे सवाल एक दो शब्दों में आप मुझे जवाब दीजिएगा, रैपिड राउंड मेरा चल रहा है। आप किसको आदर्श मानते हैं, शॉर्ट में आदर्श किसको मानते हैं, किस व्यक्ति को? नहीं, राजनीति के मामले में किसी भी, अपने जीवन में कभी किसी को आदर्श मानते? मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी से कोई अच्छा नहीं। ओके, फिल्म देखने का शौक है आपको? नहीं है। आपने कभी नहीं देखते? आपके शौक क्या क्या है? मेरा कोई शौक ही नहीं है, मैं दारू नहीं पीते, बियर नहीं पीते, बीड़ी चाय नहीं पीते, पान नहीं खाते, भांग नहीं खाते, पुड़िया नहीं खाते, मेरी ऑर्डर शीट पर लिखा है शासन की, जहाँ पैदाइश है, मुझे जानती नहीं, मुझे पता ही नहीं है। आप अपना अपना जो भी अभी वक्त है, अगर कहीं अकेले बैठना हो तो कहाँ जाना चाहेंगे मलखान सिंह? कुछ नहीं, हमारे थोड़ी बहुत खेती है गुना में, ग्वालियर में मकान है और मैं मकान पे कम रहते हैं तो अपनी जमीन पे, फील्ड में जमीन है तो मुझे सिटी में रह ही नहीं आता। मलखान सिंह जी को अभी भी क्या एक लगता है कि ये अभी बाकी रह गया है, कुछ काम करना बाकी, ऐसा कोई लक्ष्य अभी भी? हमारा लक्ष्य कुछ नहीं है, हमारा लक्ष्य यही है कि देश की रक्षा हो, अन्याय न हो, खून खराब न हो, उग्रवाद न पनपे, बहन बेटी सुरक्षित रहे, किसानों को गरीबों को दाल रोटी मिले, मजदूरी मिले, हमारा ये प्रसंग है। ये नहीं चाहते कि माले किसान वो चोरियाँ करता फिर है, उनको किसान की व्यवस्था की जाए, पानी बिजली की व्यवस्था की जाए, रोडों की व्यवस्था की जाए। तो वो आपके जो गुजरात में जितना काम होता दिखाई दे, हो सकता वो दो चार प्रांतों में काम नहीं देखा मैंने, जगह जगह घूमे, क्यों है गुजरात में क्यों ऐसा है? यानी तो हर प्रांत में शासन यहाँ क्यों जाता है, वहाँ क्यों नहीं है? हमारे मध्य प्रदेश में काम क्यों नहीं है? हमको जो दुख है कि मध्य प्रदेश में डाकू बने, इसको मेरा खून खोलता है कि ये सिर्फ डाकू बने रहेंगे मध्य प्रदेश के, ये कुछ काम करके बताएंगे? मलखान सिंह जी, यहाँ मुझे रोकना पड़ेगा, वक्त यहाँ पे हमें इजाजत नहीं दे रहा आगे जाने की। दर्शक मित्र, आप मलखान सिंह जी कदाच एक डाकू तरीके परिचय आप बाद समग्र आज इंटरव्यू दरमियान केवल लागू क्या तेरे बात करता था, एक डाकू मलखान सिंह जोड़े नहीं परंतु एक विचारक जोड़े, एक एवं व्यक्ति जोड़े कि जिन्हें देश की एक परिकल्पना अलग है, एवो देश इच्छी रहा है, एवो समय इच्छी रहा है कि ज्या बहन बेटी सुरक्षित हो, धंधो विकास अने रोजगार अने विकास की बातों साथ मलखान सिंह साथ अपने समय बिताव्यो। मने लागे छे के जरूर थी आ कार्यक्रम थी जे अत्यार सुधी जेटली पण कदाच मलखान सिंह आंख बंद करो एटले मोटी मूछ अने डरामनी आंखो अने एवो तेज वाळो चेहरो जे आवतो हतो, परंतु वात पछी कदाच एवुं लागशे के ना, आ डरावणा चेहरानी पाछळ एक सुंदर विचार अने एक प्रगतिकारक विचारशील व्यक्तित्व पण अहींया हाजर छे। दर्शक मित्रों, आज रीते मळीशुं नेक्स्ट एपिसोडमां एक नवा अतिथि साथे, त्यां सुधी मने अने मलखान सिंह ने आपशो नमस्कार, थैंक यू वेरी मच। We'll be right back.